एलपीजी गैस से भरा हुआ ये ट्रक जयपुर अजमेर हाईवे के इस यू टर्न पर मुड़ ही रहा था कि तभी सीएनजी से भरा हुआ ट्रक पीछे से आगे इसमें भिड़ गया और अचानक 500 मीटर के दायरे में ऐसा खतरनाक ब्लास्ट हुआ कि ट्रक ड्राइवर्स के तो शरीर भी नहीं मिल पा रहे हैं। स्क्रीन पर डबल टैप करके 3D एनिमेशन की मदद से समझो कि ये हादसा एग्जैक्टली हुआ कैसे। देखो, सुबह के 5:30 बज रहे थे और जयपुर अजमेर हाईवे पर एक यू टर्न है। इसी यू टर्न के पास यहाँ एक पेट्रोल पंप है और यहाँ दिल्ली पब्लिक स्कूल भी है। एलपीजी गैस से भरा हुआ ये ट्रक यू टर्न ले चुका था और तभी पीछे से एक ट्रक आके इससे भिड़ गया। एक्सीडेंट की वजह से आगे वाले ट्रक का नोजल टूट गया और उसमें से 18 टन एलपीजी गैस लीक होने लगी। कुछ सेकंड्स के सन्नाटे के बाद ऐसा भयंकर ब्लास्ट हुआ कि कई किलोमीटर दूर तक सुनाई